तो क्या तुमको पता है डीमन स्लेयर में हर किसी के पास कासुगाई क्रो है, लेकिन जेनित्सु के पास ही क्यों एक छोटी सी चुमतारो है। आपको पता होगा कासुगाई क्रिएचर अपने ओनर की पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट करते हैं। हम जानते हैं क्रो काफी बोल्ड और सीरियस होते हैं, लेकिन वहीं पर जेनित्सु फाइट के नाम सुन के भी घबरा जाता था। और क्रो बोलते हैं लेकिन चुमतारो नहीं। और आपको पता होगा जेनित्सु की सुनने की शक्ति इतनी है कि वो लोगों की धड़कन और इमोशन तक को सुन लेता है, इसलिए वो चुमतारो का गुस्सा, प्यार और इन्फॉर्मेशन को बिना बोले समझ लेता है। और क्या आपको लगता है कि जेनित्सु के पास क्रो होना चाहिए था? कमेंट में जरूर बताना और सब्सक्राइब कर लेना।